वेलकम टू फैक्ट्स इन रोस्ट। क्या आपको भी अपने बॉडी से अजीब सी आवाजें सुनाई देती है? और अगर ऐसा लगातार होता है तो इसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। ये किसी बीमारी का सिग्नल हो सकता है। तो हम आज का फैक्ट देखेंगे, व्हाई डज आवर स्टमक मेक्स नॉइज। नंबर 1, ईटिंग फास्ट। बहुत से लोगों को जल्दी जल्दी खाने की आदत होती है। ऐसे में वो अच्छी तरह से चबा कर नहीं खाते, जिसकी वजह से पेट में गैस भरने की संभावना हो सकती है। नंबर 2, एम्प्टी स्टमक। काफी समय से एम्प्टी स्टमक होने के कारण भी पेट में गैस बनने लगता है। इस वजह से पेट में आवाजें आने लगती है। नंबर 3, ड्रिंकिंग लेस वाटर। पेट में गैस न बने इसलिए पानी जरूर पीना चाहिए। पानी न पीने के वजह से पेट में गैस बनती है, जिसके कारण भी पेट से आवाजें आती है। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी है। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि 2 टाइम्स खाने के बीच में हमें ज्यादा डिस्टेंस नहीं रखना चाहिए। आपके पेट से जब भी आवाज आए तब कुछ तो खा लेना चाहिए। अगर आप लॉन्ग टाइम भूखे रहेंगे तो आपके इंटेस्टाइन्स कमजोर हो सकते हैं।